हेलो दोस्तों, बाइक मैकेनिक राइडर चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, मोहम्मद रेहन नाम का सब्सक्राइबर है, हमेशा कमेंट करते रहते हैं। उन्होंने आज कमेंट करके पूछा है, उनके पास टीवीएस स्टार सिटी 110 बाइक है। टीवीएस स्टार सिटी 110 बाइक है। उन्होंने कमेंट में पूछा है, ऊंचाई पर जाते समय यानी चढ़ाने पर जाते समय, चढ़ाई करते समय यानी ऊपर के स्लोप के ऊपर जाते समय 20-25 के स्पीड पर वो है, लेकिन आवाज़ करती है बाइक, तो क्या करे, ऐसे उन्होंने पूछा है। तो ये कमेंट के ऊपर थोड़ा मैं एडवांस जानकारी देने की कोशिश करती हूँ। तो दोस्तों, बाइक में जो अलग अलग प्रकार के गियर होते हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, टॉप, ऐसे गियर होते हैं। उनका कुछ लिमिट होता है गियर का, वो लिमिट के बाहर बाइक भागती नहीं है। जैसे फर्स्ट गियर होता है, सिर्फ बाइक को स्टार्ट करने के लिए होता है, भगाने की कोशिश करें, आवाज़ करेगी। फर्स्ट गियर में सबसे ज़्यादा आवाज़ आ जाता है। ज़्यादा स्पीड चाहिए तो सेकंड गियर हमें डालना है। सेकंड गियर का भी कुछ लिमिट होता है, उसके अंदर ही हमें चलाना है, यानी 15 या 20 किलोमीटर, ज़्यादा से ज़्यादा, नहीं तो 10-15। लेकिन अगर हम लोग का और स्पीड चाहिए तो थर्ड गियर डालना पड़ेगा हमें। 25-30 का स्पीड चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा 35 का, तो हमें थर्ड गियर में जाना चाहिए। 40 के स्पीड के अगर ऊपर जाना है तो फोर्थ गियर यानी चौथा गियर, टॉप गियर, ऐसे हमें डालना पड़ेगा, है ना। ये मतलब होता है, यानी इन्होंने मुझे कमेंट में बात बता दिया है कि ऊंचाई पर जा रहे हैं और 20-25 का स्पीड है। दोस्तों, सोचने वाली बात है, जो प्लेन एरिया होगा, प्लेन रास्ता होगा, तो उसमें कैसे कोई भी व्हीकल स्मूथली जाओगी। आप भी स्मूथली चल सकते, अगर चलते तो, या भागते हो आप खुद पैदल, तो आसानी लगेगा। कभी प्लेन एरिया होगा तो, लेकिन स्लोप वाला भाग होगा, चढ़ाई वाला, तो उसमें आप थक जाओगे। जितना प्लेन एरिया में आप भागोगे, उतना स्लोप वाला एरिया, चढ़ाई में आप नहीं भाग सकते। आप टायर यानी थक जाओगे, आपको रुकना पड़ेगा, पानी भी नहीं पीना पड़ेगा। थोड़ा एनर्जी वेस्टेज हुआ है, उसको एनर्जी को वापस आपको लेना पड़ेगा। पानी भी नहीं पीने के बाद या कुछ खाने के बाद, थोड़ा आराम करने के बाद में आप भाग सकते हैं, है ना। ये मतलब या चल सकते हैं। तो वही तरीका, व्हीकल भले से नॉन लिविंग थिंग्स है, लेकिन वही तरीका, जो इंजन है वो कैसे काम करता है, स्मूथली काम करने के लिए हम लोगों को गियर दिया है, उसका कुछ लिमिट है। अभी ऊंचाई पर जाना है, जैसे मैंने अलग अलग ऊंचाई के भी वीडियो बनाए, वो ऊंचाई कितनी है, इतनी है या इतनी है या ज़्यादा ऊंचाई, इसके ऊपर डिपेंड होता है। ज़्यादा अगर ऊंचाई होगा, ज़्यादा ऊंचाई, तो आपको फर्स्ट गियर में हमेशा बाइक चलाना है। सेकंड में नहीं, थर्ड में नहीं, कुछ नहीं, फर्स्ट में चला है। जैसे हम लोग घाट के ऊपर चले जाते तो जो हेवी टैंकर, ट्रक वगैरह होता है, ये कैसे पहला गियर में चलता है, धीरे धीरे चलता है ना, जो भी घाट होता है वहाँ पर। तो वही तरीका, यानी ज़्यादा ऊंचाई, क्योंकि उनका एक्सेल होता है, ये टूटने का ज़्यादा चांस होता है। अगर एक्सेल अगर टूट जाएगा तो गाड़ी पीछे पीछे आ जाएगी, बड़े पैमाने में एक्सीडेंट हो सकते हैं, या घाट के नीचे दरी में भी गिर सकते हैं। यानी हेवी व्हीकल की मैं बात की, तो वही तरीका बाइक के लिए। जो फर्स्ट गियर होता है, कितना भी ऊंचाई हो आप जा सकते हैं बाइक के ऊपर, ज़्यादा ऊंचाई, लेकिन कम ऊंचाई रहेगी तो आपको सेकंड या थर्ड गियर जैसे है वो हिसाब से। बहुत ज़्यादा ऊंचाई तो ये थर्ड गियर में जाना, चौथा गियर, टॉप गियर में ऊंचाई पर जाने का नहीं। सेकंड गियर में कभी आपको जाना है, मीडियम अगर ऊंचाई है, मीडियम तो आपको जाना है। ज़्यादा ऊंचाई है तो फर्स्ट गियर, मीडियम ऊंचाई है तो सेकंड गियर, कम ऊंचाई है, मामूली सा है, तो थर्ड गियर में आप जा सकते हैं, फोर्थ जाने की जरूरत नहीं। और कभी भी ऊंचाई रहेगा तो उसको बाइक को भगाने की जरूरत नहीं, धीरे धीरे जाना है कभी भी। क्यों ऐसा, अलग अलग कारण है। जैसे बाई चांस आपका अगर बैलेंस चला जाएगा या स्किड होएगा, पीछे का अगर व्हील बाई चांस कुछ भी होगा, तो आप कंट्रोल नहीं कर सकते ऊंचाई के ऊपर, यह मतलब, क्योंकि बाइक नीचे नीचे आएगी, कंट्रोल नहीं कर सकते। बिगिनर है, बिगिनर ही नहीं, जो एक्सपर्ट लोग हैं उनमें भी एक्सीडेंट हो सकता है अगर ऊंचाई में अगर ज़्यादा स्पीड लेते हैं तो ऊंचाई का स्पीड आपको कितना ऊंचाई है उसके ऊपर आपको रखना पड़ेगा। इन्होंने कमेंट में पूछा है कि 20-25 के स्पीड में जा रहे हैं और सेकंड गियर इस्तेमाल करें तो आवाज़ है, तो आवाज़ तो आने वाला है, क्योंकि ऊंचाई पर जा रहा है, पावर ज़्यादा मांग रहे हैं बाइक, ऊंचाई पर जा रहा है। वो ऊंचाई पर आपको ज़्यादा ऊंचाई जाना है, सेकंड गियर है, तो आपको थोड़ा आवाज़ करिए। इसका मतलब रेस कम हो सकता है, तो रेस को बढ़ा के कोशिश करो, आवाज़ स्मूथली होती है क्या। रेस को बढ़ाने के बाद भी अगर आवाज़ आ जाती है, इसका मतलब ऊंचाई ज़्यादा है, तो आपको फर्स्ट गियर में जाना पड़ेगा।
या आपको क्या करना पड़ेगा। अगर सेकंड गियर में आप जा रहे हो ऊंचाई पर, लेकिन आपने सेकंड गियर पर अभी है लेकिन रेस दिया फिर भी आवाज़ आ रहा है, इसका मतलब कि आपको थर्ड गियर में जाना पड़ेगा, तभी आवाज़ स्मूथली होएगा। ये दोनों में आप कंपैरिजन कर सकते हैं, सेकंड गियर और थर्ड में। थर्ड गियर में अगर आवाज़ स्मूथ हो जाएगा इसका मतलब ऊंचाई आपकी कम है, लेकिन सेकंड गियर में अगर आवाज़ स्मूथ हो गया तो इसका मतलब ऊंचाई आपकी थोड़ी सी ज़्यादा है। ऐसे पहचानने का है, यानी कहने का मतलब है जब ज़्यादा आवाज़ आती है तो उस समय आपको गियर को डाउन करना पड़ेगा या अप करना पड़ेगा। वही रेशो में आपको जो रेस होता है उसको भी देना पड़ेगा या कम करना पड़ेगा। तभी ये प्रैक्टिस के ऊपर निर्भर है। जैसे आप प्लेन एरिया में प्रैक्टिस करोगे तो आपको पता चलेगा, ऊंचाई के बारे में भी पता चलेगा, लेकिन ऊंचाई के ऊपर आवाज़ आ जाएगा क्योंकि जो प्लेन एरिया होता है उसमें जो स्मूथली होता है वो ज़्यादा ऊंचाई पर आपको दिखाई नहीं देगा। तो ऊंचाई पर जाते समय आपको क्या करना पड़ेगा, रेस तो देना पड़ेगा, तभी पावर मिलने के बाद वो ऊपर की तरफ खींच जाएगा। नीचे आने की बात अलग है, लेकिन ऊपर जाना हो तो अगेंस्ट ग्रेविटेशन फोर्स, यानी जो हमारा गुरुत्वाकर्षण बल होता है उसके खिलाफ हम लोग काम कर रहे हैं, ऊंचाई पर जा रही है ना। तो हम लोग को पावर चाहिए मशीन को, इंजन को, इसके लिए हम लोग को गियर देना पड़ेगा। जितना कम घेर है उसमें पावर ज़्यादा होता है, जितना ज़्यादा घेर है उसमें पावर कम होता है। ये सॉल्यूशन है। तो आपको रेस को भी देखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करें, आपको पता चलेगा। दोस्तों इस प्रकार की छोटी बात लेकिन बड़े काम की बात मैं आप लोगों के लिए हमेशा वीडियो के माध्यम से लेके आते रहता। आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों मित्रों के साथ शेयर करें। अभी तो आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आपने मेरा वीडियो देखा, जय हिंद।